रोना कि यार तुम पर्पल ट्रैक्टर ले कहाँ जा रहे हो? हाँ, वही गाड़ी कंपटीशन में। गाड़ी कंपटीशन है? हाँ। अच्छा, वही कंपटीशन करने जा रहे हो का? हाँ। चलो गाड़ी ले चलो भाई। तड़ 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 धड़ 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 ठक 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 डग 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 डिग डग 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 डिग डग ढिंगड़ गिन्नड़ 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 ढिंग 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 ढिंग। अरे यार हॉर्न लियो, हॉर्न एक बार बजा के दिखाओ तो। नहीं बाजता क्या? चलो ले चलो ले चलो ले चलो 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 धड़ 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 थोड़ा जल्दी ले चलो। ठक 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 ले चलो। नहीं सब लोग वहाँ आ गए हैं कंपटीशन वाले। देखो ये क्या आया, ये आया है घुर्रू आया है इधर ही कंपटीशन करने। इधर आ गया है ना, इसका नाम घुर्रू है। क्या नाम है? ये कंपटीशन करने आया है। चलो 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 कंपटीशन में ले चलो। गाड़ी फटाक से ले चलो, खड़ी कर दो भाई। ले चलो झाँ से। हाँ दर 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 दर। हाँ अरे भाई ये रौनक की गाड़ी देखो कंपटीशन में पहुंच गई है। अभी लगता है और सारे लोग आ रहे होंगे। ये गाड़ी पहुंच गई भाई। हाँ चलो देखते हैं। अरे रौनक उधर क्या कर रहा है? अरे देखो देखो अरे यार ये इधर रौनक क्या कर रहा है? रौनक तुम यहाँ क्या कर रहे हो भाई? क्या कर रहे हो? मैं कुछ नहीं, गाड़ी कंपटीशन में जा रहा हूँ। गाड़ी कंपटीशन में जा रहे हो? हाँ, सारी गाड़ी ले जानी है। चलो रौनक चलो ले चलो, अपनी ट्रक ले चलो। ट्रक का कंपटीशन बहुत तगड़ा कंपटीशन हो सकता है। ट्रक में क्या लादे हो यार? ये ट्रक में क्या लादा है? इसको क्या चीज़ है ट्रक में? देखें तो चेक करें। अरे अरे क्या चीज़ है यार? इसको निकाले दिखाओ तो क्या चीज़ है ये? अरे यार तो सिटका, इसको फेंको यार, वहाँ कंपटीशन में हरवा देगा ये सब। ले चलो इसको फटाफट ले चलो। दर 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 दर। बहुत तेल ले चलो, और तेल ले चलो, और लेते और तेल ले चलो। अब ले चलो कंपटीशन में गाड़ी को लगा दो ये। और 3 गाड़ियाँ कंपटीशन में पहले से खड़ी हैं भाई। एक गाड़ी ये पहुंच गई, ट्रक भी पहुंच गई। अरे वाह यार कंपटीशन में सब गाड़ियाँ। अरे ये देखो इधर अहम भी लेके आ रहा है, अहम भी लेके आ रहा है। ये अहम भी लेके आ गया भाई। ये अपनी जेसीबी, हमको लगता है जेसीबी अगर टक्कर करेगा क्या यार ये? अरे यार अहम ही कौन सी गाड़ी लेके आया है? जेसीबी कंपटीशन में जेसीबी लेके आ गया है यार। इतनी तगड़ी गाड़ी, वाह यार। ये कौन सी गाड़ी तुम लेके आ गए हो ये? वाह यार। चलो चलो अहम लगा दो सेंटर में गाड़ी। अरे उसको मारो मत यार, मार कंपटीशन कैसे होगा? पहले नहीं, पहले मार धाड़ नहीं होती है। पहले उसको लाइन में लगाओ। अरे ना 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 अभी। अरे रौनक ये कौन सी गाड़ी लेके आ गए यार? ये तो लगता है एरोप्लेन लाए होगा। अच्छा ये भी कंपटीशन में रहेगी? हाँ। ये तो लगता है सबको हरा देगी यार। चलो और कोई गाड़ी तुम्हारे ग्रीन ट्रैक्टर रहेगी नहीं तुम्हारे पास? जल्दी लेके आओ उसको। अरे यार ये तो बहुत सारी गाड़ियाँ कंपटीशन में आ गई हैं। रौनक कितनी गाड़ी लेके आओ यार तुम? पूरे 4 नहीं 5 5 गाड़ी कंपटीशन में लाए हो? चलो ठीक है। पहले कौन सी गाड़ी कंपटीशन? को लगता है पहले ग्रीन ट्रैक्टर ज़्यादा एक्शन में है। रौनक कंपटीशन पहले कौन सी गाड़ी का होगा? ग्रीन ट्रैक्टर का। ग्रीन ट्रैक्टर का होगा। चलो ग्रीन ट्रैक्टर को छोड़ना है। ग्रीन ट्रैक्टर को पहले स्टार्ट करो। स्टार्ट हो गया। अरे बस यार ग्रीन ट्रैक्टर यहाँ तक आ गया। वाह यार कंपटीशन में आगे गया। अब देखो अब कौन सी गाड़ी छूटेगी भाई? अब ये प्लेन। अरे नहीं यार प्लेन तो उड़ के जाएगी ना झाँ से। दर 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 झाँ। बस करो, प्लेन हार गई भाई ग्रीन ट्रैक्टर से। अब चलो चलो अब कौन सी गाड़ी आएगी? हमको लगता है अब ट्रक जम्फर जाएगा। डंपर जेसीबी कंपटीशन नहीं रह पाएगी भाई, क्योंकि जेसीबी अभी हमको टूटी दिख रही है। जेसीबी कंपटीशन नहीं रह सकती क्योंकि टूटी है ना। अब चलो। अरे ना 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 यार थार तो पहले भाग ली। थार चलो, थार कंपटीशन बाद में फिर से हो जाएगा। पहले उसको वहीं से छोड़ो यार। रौनक अब किसका कंपटीशन होगा? ट्रक का। ट्रक को स्टार्ट करो। स्टार्ट होगा, छोड़ो उसको। धर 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 धर। ए यार तो हार गया। ये तो देख लो ग्रीन ट्रैक्टर कहाँ पहुंचा है और प्लेन कहाँ पहुंची है। पिल्ला गई इसकी। ये हार चुका है। हमको लगता है अब थार का नंबर लगेगा। चलो थार को भाई, थार को ले चलो। थार सेंटर पे ले जाओ, सेंटर पे ले जाओ। सेंटर इधर नहीं, उधर है सेंटर। सेंटर उधर है, ये सेंटर पे। हाँ अब थार को पहले स्टार्ट करो। रुक जाओ पहले स्टार्ट तो होने दो यार। पहले और पीछे करो उसको। स्टार्ट करो, थोड़ा सा पीछे करो। हाँ यार स्टार्ट करो। स्टार्ट हो गई थार। अब छोड़ना पड़ेगा। दर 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 दर। अरे यार ग्रीन ट्रैक्टर हमको लगता है जीतेगा। बाकी सब गाड़ियां जाके पिल्ला जा रही है। सब गाड़ियां रास्ते में ही अटक जा रही हैं यार। अब चलो चलो भाई किसका? हमको लगता है पर्पल ट्रैक्टर का नंबर लग गया है। अब पर्पल ट्रैक्टर देखते हैं कहाँ था। तो उधर सेंटर पे ले जाओ यार। सेंटर इधर। चलो ठीक है कोई बात नहीं, छोड़ दो, देखते हैं कहाँ जाती है यार। चलो रौनक पर्पल ट्रैक्टर स्टार्ट करो। अब रुक जाओ, स्टार्ट करो। स्टार्ट हो गया। अब इसको छोड़ो। अरे यार ये तो ग्रीन ट्रैक्टर से भी आगे निकल गया।
ग्रीन ट्रैक्टर देख रहे हो कहाँ उसके पीछे है, वो आगे निकल गया यार। लगता है पर्पल ट्रैक्टर ही जीतेगा। हाँ चलो भाई, अब तो किसका नंबर है, अब देखते हैं किसका नंबर है भाई। अब लगता है किसका नंबर, लगता है ये यार कौन सी ट्रक है, छोटी ट्रक आ गई, छोटी ट्रक है। चलो भाई छोटी ट्रक है, छोड़ो उसको, स्टार्ट करो इसको। यार ये तो यहीं पे रुक गई। देख रहे हो ग्रीन ट्रैक्टर कहाँ है, पर्पल ट्रैक्टर कहाँ है, सब गाड़ियाँ आगे हैं भाई। चलो रौनक, इसमें तुम्हारा ग्रीन ट्रैक्टर और पर्पल ट्रैक्टर जीता है, सभी गाड़ियाँ तुम्हारी हार चुकी हैं। चलो भाई रौनक ये बताओ तुम्हारा ट्रैक्टर क्यों जीता? ट्रैक्टर हाँ किस लिए, उसके अंदर मैंने पेट्रोल ज़्यादा भरा था क्योंकि जल्दी ढनक जाता है। अच्छा, इसको पेट्रोल तुमने ज़्यादा भर के लाए थे और बाकी सब गाड़ी में पेट्रोल कम भरे थे क्या? हाँ, और वो नाटक भी करती है कौन ज़्यादा। कौन नाटक करता है? ये ग्रीन ट्रैक्टर। ग्रीन ट्रैक्टर नाटक करता है ये? अच्छा, नहीं ये नहीं, वो पर्पल। ये पर्पल नाटक करता है ये? अच्छा अच्छा अच्छा, चलो ठीक है, कोई बात नहीं भाई। तुम्हारा तो दोनों ट्रैक्टर जीत गए हैं, दोनों ट्रैक्टर जीत गए हैं। ठीक भाई, चलो रौनक तुम्हारा ट्रैक्टर जीत गया। इसको सामने करो भाई, अपने सामने करो, इसको इनाम मिलेगा भाई। सभी उसके ऊपर सब लोग लदेंगे, देखें कितना मजबूत है। चलो हाँ, और लागे और आगे लाओ और आगे लाओ और आगे लाओ। बस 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 बस, इन छोड़ दो बस। अब जाओ अपना ट्रैक्टर, दूसरा ट्रैक्टर लेके आओ। अब ट्रैक्टर लेके आओ, पर्पल ट्रैक्टर लेके आओ। ये हाँ, पर अरे यार उसको चला के लाना था। चलो चलो चलो, और आगे कर दो, और आगे इसके पीछे लगा दो इसको। ये हाँ, यहाँ पे लगा दो। बस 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 भाई बस। अब जाओ दूसरा और गाड़ी लेके आओ, और गाड़ी लेके आओ, ये लेके आओ भाई। और गाड़ी, हाँ ट्रक को ले चलो, ट्रक को ले चलो। ये क्या, चलो उसको चलाओ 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 चलाओ। ये अब इसके ऊपर गाड़ी, इसके ऊपर लादना, तो ही पता चले ट्रैक्टर कितना मजबूत है। बस अब इसके ऊपर इसको चढ़ा दो, देखते हैं तुम्हारा ट्रैक्टर कितना मजबूत है। हाँ अभी कोई दिक्कत नहीं हुआ भाई इसको। और गाड़ी जाओ लेके आओ। और गाड़ी, कौन सी गाड़ी तुम्हारे पास है? सब गाड़ी ले चल के उसके ऊपर ला दो। अब ये वाली गाड़ी भी ला दो। तुम गधा हो लेकिन जो चला के नहीं लाते हो। चलो कोई बात नहीं, जाओ ठीक है। ये जाओ दूसरी गाड़ी लेके आओ इसको। वाह भाई, और गाड़ी लेके आओ। चलो प्लेन लेके चलो, प्लेन लेके चलो। प्लेन को चला के लाओ। ये दर्द प्लेन के, ये प्लेन के पंखा नाच तो रहा है यार। अरे यार ये तो कैसे बोलता है लेकिन। हाँ यार बोलता तो बढ़िया है, बहुत अच्छा हॉर्न देता है यार। लेके आओ और आगे लेके आओ, और अरे आगे लेके आओ यार। अरे ना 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 ना, दर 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 धीए, बस उड़ा के उस पर ऊपर रख दो। ये झांस उड़ गया। वाह यार तुम्हारा ट्रैक्टर वाकई बहुत मजबूत है यार। ट्रैक्टर तुम्हारा कितना वजन थाम लेता है। इसको पीछे रख दो। ये बस बस यार, इतना तगड़ा तुम्हारा ट्रैक्टर। अरे यार इतना तगड़ा, वाह यार रौनक, इतना तगड़ा तुम्हारी गाड़ी। और गाड़ी लेके आओ, लेके आओ भाई, लेके आओ जल्दी, लेके आओ गाड़ी। थार लेके आओ, थार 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 आ गई। थार को ऊपर नहीं लाना, थार को बगल खड़ा करना। जल्दी लेके आओ, जल्दी लेके आओ। अरे रौनक जल्दी लेके आओ जल्दी। ये हाँ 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 हाँ, थार को बगल ना खड़ा कर सकते हो। ये बस। अरे यार इसमें टच करोगे गिर जाएगी। जाओ दूसरी गाड़ी लेके। और कोई गाड़ी तुम्हारे पास है? और आगे लाओ, आगे लाओ, आगे लाओ, गिर जाएगी यार, संभाल कर और आगे कर दो ना बगल में। चलो कोई बात नहीं, जाओ दूसरी गाड़ी लेके आओ। ये लाओ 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 लाओ, कौन सी गाड़ी है? अब जेसीबी बची, जेसीबी लेके आओ, जेसीबी लेके आओ, जल्दी जल्दी लेके आओ यार, जल्दी लेके आओ, इतना टाइम तुम लगाते हो। अरे ना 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 यार, जल्दी लेके आओ सभी गाड़ियों को, सब ला कहीं खड़ी कर दो भाई। ये बस बस करो, बस बस भाई, सभी गाड़ियाँ खड़ी हो गई, अपने स्थान पहुँच गई हैं। अब तुम्हारा कंपटीशन में क्लियर हो गया कि तुम्हारा ट्रैक्टर दोनों बहुत मजबूत है भाई। इतना वजन ऊपर लाद लिया है, वाह भाई बहुत मजबूत तुम्हारा ट्रैक्टर है। तुम्हारा ट्रैक्टर जीत गया। तुम्हारे ट्रैक्टर को कल ना 10 करोड़ का इनाम मिलेगा इसको, ठीक है? अपना आ जाना उसमें कंपटीशन की जो उसमें ऑफिस में आ जाना, 10 करोड़ रुपए ले लेना, ठीक है? ठीक, चलो।